हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज बनाएंगे 5 मिनट में क्रिस्पी हेल्दी मखाना नमकीन। जल्दी और आसान तरीका, स्वाद में क्या ही कहना। बस कुछ स्टेप्स और आपका दिवाली स्पेशल स्नैक्स रेडी। और हाँ, इसमें नो डीप फ्राई, मतलब बिल्कुल हेल्दी। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाती हूँ।